मानवों को हिचकी आने के 5 सबसे हैरान कर देने वाले वैज्ञानिक कारण। 1, कभी कभी दिमाग की नसों में हल्की गड़बड़ी हिचकी को ट्रिगर कर सकती है, जैसे कंप्यूटर में बग। 2, पेट की नसों पर अचानक दबाव पड़ना हिचकी का कारण बन सकता है, जैसे गुब्बारे में हवा भरना। 3, गले की मांसपेशियों का अचानक सिकुड़ना हिचकी लाता है, जैसे अचानक रबर बैंड खींचना। 4, फेफड़ों के आसपास की झिल्ली में हल्का संकुचन हिचकी शुरू कर सकता है, जैसे ड्रम की हल्की थाप। 5, कभी शरीर के तापमान में हल्का बदलाव भी हिचकी ट्रिगर कर सकता है, जैसे बर्फ में हाथ डालना। ऐसी और रोचक वैज्ञानिक बातें जानने के लिए हमें सब्सक्राइब करें।